अल्लाहुम्मा हसीबनी हिसाबन यसीरा। इसका मतलब है ऐ अल्लाह मेरे हिसाब को आसान फरमा दे। तो एक मरतबा हज़रत आयशा ने आपको इस दुआ को पढ़ते हुए सुना तो उन्होंने पूछा, या रसूल अल्लाह, हिसाब के आसान होने का क्या मतलब है? हजूर ने फरमाया कि कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला बंदे के नामा अमाल को देखकर उसे माफ़ फरमा दे। अगर किसी बंदे का हिसाब किताब अल्लाह ताला लेने लग जाएंगे तो वो शख्स मुश्किल में फंस जाएगा। तो दोस्तों, मरना तो हम सब ने ही है। कब्र का आलम है, मैदान महशर का मंजर है। अगर हम ये चाहते हैं कि अल्लाह ताला हमारे साथ भी नरमी का मामला करे और हमसे भी हिसाब व किताब ना लेकर अल्लाह ताला हमें माफ़ फरमा दे और जन्नत में दाखिल फरमा दे, तो आप भी हर नमाज के बाद कम से कम एक मरतबा इस दुआ को ज़रूर पढ़ा करें, अल्लाहुम्मा हसीबनी हिसाबन यसीरा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस पर अमल कर सकें। जज़ाकल्लाह खैर।